अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक फूड। यार यहाँ हम ना व्लॉग बनाने आए थे शोरकोट। तो रैंडमली मेरा कैमरा ऑन नहीं था तब जब ये क्रैश हो रहा था, मैं वहीं पर मौजूद था। ये बिल्कुल एक गांव था यहाँ पे, उसके बिल्कुल पास ही ये आके गिरा है। एक बंदा तो निकल गया था पहले पैराशूट खोल के। ये साथ जो पिक्चर में पैराशूट है ये इससे लैंड हुआ है, ये साथ ही क्रैश के पास ही बिल्कुल। लेकिन दूसरा बदकिस्मती से नहीं निकल पाया। ये टू सीटर मतलब टू पायलट्स वाला ये फाइटर जेट था जो यहाँ पे गिरे। जो नहीं निकल पाया वो भी अभी बेहोश है, ये सामने चार पहिए देखे आप। उसके अलावा गांव के जो एक बुजुर्ग हैं वो थोड़े से जले हैं, ये सामने।